आज हम सुबह सुबह मॉर्निंग वॉक पे जा रहे हैं, मैं और काल्लू। यार सब लोग मुझे कमेंट में एआई बोलते हैं। भाई मैं बंदर हूँ, तुम्हारा पूर्वज। तुम लोग मेरी ही देन हो। यार कल का व्लॉग मम्मी ने देख लिया, उसमें मैंने सिगरेट के बारे में बात की थी। जंगल में टेक्नोलॉजी किसने पहुंचाई? भाई मजा आ गया, अब थोड़ी ठंडक मिली। चलो अब घर चलते हैं। मम्मी को लग रहा होगा मैं सिगरेट पीने भाग गया सुबह सुबह। शिमला जब गया था वहां दोस्त ने पिला दी थी सिगरेट, अब साली यहाँ जंगल में मिलती नहीं। भाई देखो क्या क्या करना पड़ता है कंटेंट के लिए। सालो इंसानों लाइक फॉलो भी कर दिया करो।